नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अमित आर्य और स्वागत है आपका अपने इस YouTube चैनल भारत योगी पर। आप सही मित्रों को नमस्ते। जय श्री राम, जय आर्यवर्त। दोस्तों, आज जो ये नुस्खा मैं आपको बताने जा रहा हूँ ना, ये काफ़ी ज़्यादा आपके लाभदायक सिद्ध होने वाला है। और जुखाम जो आपको लगातार रहता है, खांसी रहती है, वो आपकी ठीक हो जाएगी। देखिए, पहले मैं इसके बारे में थोड़ा बता दूँ आपको। मेरी माताजी को जुखाम था तो उनकी नाक बिल्कुल बंद थी। ये काफ़ी पुरानी बात है, लगभग हो गए होंगे इसको 17-18 साल पुरानी बात है ये। तो उनकी नाक बिल्कुल बंद थी, तो दवाई लेने से भी आराम नहीं लग रहा था, अंदर गांठें सी बन गई थी, ऐसा कुछ जुखाम हुआ था। तो हमारे पड़ोस में एक ताई जी रहती थी, तो उन्होंने मेरी माताजी को नुस्खा बताया था, जो मैं आज आपको बताऊंगा। तो वो लेने के बाद में उनको काफ़ी ज़्यादा आराम हो गया था। आज जब हम बैठे हुए थे तो सोचा कि इस नुस्खे को क्यों ना वीडियो बना के डाल दिया जाए, क्योंकि मुझे ध्यान इसलिए आया क्योंकि पिछली वीडियो में काफ़ी व्यक्तियों ने मुझसे कहा कि हमें ठंड लगी रहती है, सर्दी लगी रहती है, जुकाम रहता है, तो क्या करें। और समस्या भी वाकई में ये है। देखिए, खांसी जो है ना, खांसी काफ़ी अब दवाई लेते हैं ठीक हो जाती है, लेकिन जुकाम जो है ठीक नहीं हो पाता है, जल्दी से ठीक ही नहीं हो पाता। जुकाम बिगड़ जाता है जब, तो और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो इस नुस्खे के द्वारा आप बिगड़े हुए जुकाम को ठीक कर सकते हैं। और आज तो जैसे कि जुकाम की वीडियो मैं बना के डाल रहा हूँ इस नुस्खे की, नज़ले वाले व्यक्ति के लिए भी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। वो औषधि ऐसी है कि एक बाबा जी थे, उन्होंने बताई थी, ये साधु थे एक, तो उन्होंने बताई थी इस औषधि के बारे में, नज़ले की में। तो हमने इसका प्रयोग किया और काफ़ी व्यक्तियों को दी है औषधि। तो लगभग ये लगा लीजिए 30 से 40 साल पुराना नज़ला, 20 साल पुराना नज़ला ठीक हो गया था। कोई ऐसा व्यक्ति रहा ही नहीं जिसको ये औषधि दी हो और वो ठीक ना हुआ हो। बस कुछ परहेज होते हैं, कुछ खाने पीने का हमारा सिस्टम होता है, उस पर यदि हम ध्यान रखें, यदि उस चीज़ पर हम ध्यान रखें, तो हमें लगभग कोई रोग होगा ही नहीं। प्रकृति हमसे क्या चाहती है, हम प्राकृतिक रूप से कैसे हैं, उस तरीके से हमें जीना चाहिए। जो नियम कायदे से प्रकृति के हिसाब से चलता है ना दोस्तों, उसका शरीर बहुत मजबूत होता है। मैं आपको बताता हूँ, मैं खुद अपने बारे में बताता हूँ पहले आपको। मैं प्रकृति के हिसाब से चलता हूँ। और जो ठंड का मौसम से चल रहा है ना अभी, रात को टंकी का जो ठंडा पानी होता है ना, बर्फ़ जैसा, मैं पिछले लगभग खास तौर से 3 सालों से उसी से नहा रहा हूँ। नहाता मैं पहले भी था, लेकिन मैं थोड़ा सा ज़मीन का पानी होता ना, उससे नहाता था। 3 सालों से खास तौर से मैं रात के, चाहे कितने भी पाला पड़ता हो, कितनी भी धुंध पड़ती हो, कितनी भी ठंडी पड़ती हो, मैं रात के टंकी के ठंडे पानी से नहाता हूँ। मेरा शरीर इतना मजबूत है और मुझे कोई खांसी, कोई जुकाम, कुछ भी नहीं होता है। तो दोस्तों, प्रकृति के हिसाब से चलिए और अपना खाना पीना सिस्टम रखिए, अपने वीर्य की रक्षा कीजिए, हर चीज़ आपको रखनी है, तभी आपका सही मजबूत होगा। तो आगे इसमें नुस्खे में आप देखना कि आपको कितना लाभ होगा, आखिर तक वीडियो देखना, तभी आप इसका फ़ायदा उठा पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये हमने दोस्तों 2 ली हैं, इतनी आपको कली लेनी है बड़ी लहसुन की, और एक नॉर्मल 100 ग्राम की शहद की, किसी की भी लेकर आ सकते हैं, चाहे बाबा रामदेव की हो, स्वदेशी, किसी की भी, ठीक है ना। तो 100 ग्राम शहद लेना है और इतनी बड़ी कली लेनी है। अब इस कली को एक बार मैं छोल लेता हूँ, फिर आते हैं। तो दोस्तों, हमने ये छील ली है वह कली, लगभग ये 30 के आसपास इसमें से ये कली निकली है। तो अब इसको हम भूनेंगे। अब इसको चलाते रहना है और अच्छे से इसको भून लेना है। अब दोस्तों, ये लगभग हो चुका है, अब ये बिल्कुल काला हो गया ना, तो अब ये यही इसके पहचान है कि तैयार हो चुका है। अब इसको हम उतार कर रख देंगे, ठंडा होने का इंतज़ार करेंगे। अच्छा दोस्तों, अब इसको 20-25 मिनट हो चुके हैं, अभी ठंडा हो चुका है। अब हम इसको कूट लेंगे और इसका बिल्कुल पाउडर बना लेंगे, जिसका भी बन पाएगा। मतलब इसको जो आपको भूनना है ना दोस्तों, बिल्कुल अच्छे से भून लेना है, बिल्कुल काला कर लेना है। अभी छोड़ देना है। छोड़ने का मतलब इतना ही है कि ये टाइट हो जाए, ताकि अच्छे से इसका चूरा बन जाए। तो 30 कली के आसपास ये थी और 100 ग्राम हमारे पास शहद था। अब जैसे इसमें कुछ थोड़ा बहुत कच्चा भी रह जाएगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं उससे,
लेकिन भून आप बिल्कुल अच्छे से लेना है। इसमें थोड़ी सी शायद भूनने में कमी रह गई है, तो एक दो कली थोड़ी सी कच्ची सी रह गई है, पर उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो दोस्तों ये पीस लिया है मैंने, इसको अच्छे से रगड़ कर इसका पाउडर बना लिया है। अब देखिए इसके अंदर हम शहद जो है, ये शहद मिला देंगे। 100 ग्राम की थी दोस्तों ये शहद की, जो मैंने लेकर आया था 100 ग्राम थी, और 30 कली थी ये। तो इसमें हम लगभग पहले इसको आधा डाल लेते हैं, आधा शहद डाल लेते हैं। मेरे ख्याल से आधा बहुत रहेगा 30 कलियों में। अभी ये लगभग आधा डल चुका है, इसको एक बार मिला लेते हैं अच्छे से। और मिला लेते हैं। ये मैंने लगभग दोस्तों सारे ही डाल दिया है, पूरी की पूरी शीशी मैंने इसमें ये खाली कर दी है। देखिए अभी ऐसे पेस्ट इसका तैयार हो गया है। अब इसको किसी शीशी में, कांच वाले बर्तन में डाल के इसको आप रख लीजिए। बढ़िया जो कांच की बोतल हो उसमें आप इसको डालकर रख लीजिए, ख़राब भी नहीं होता ये। अब जो महत्वपूर्ण बात है, लेना कैसे है। देखिए सुबह शाम दोनों समय लेना है, और इसको जो वयस्क है, बड़ा आदमी है, तो उसको लगभग इतनी चम्मच बहुत है, ठीक है, जो बड़ा आदमी है। और मान लीजिए किसी बच्चे को आपको देना है, 6-7 साल का बच्चा है, तो उसके लिए उसको आप उंगली भर कर चटा दीजिए। ऐसे उंगली पे लीजिए, इतना थोड़ा सा इतना सा ले लीजिए और उसको उंगली भर के चटा दीजिए, ठीक है। तो इतना बच्चे को देना है, क्योंकि आप भी जानते हैं लहसुन गर्म होती है, और वैसे भी इसका कोई नुकसान भी नहीं होता है। हम तो जब छोटे थे, बच्चे थे, तो हाथ सेकने के लिए जब भी आग जलाते थे, तो आलू और लहसुन, खूब सारी लहसुन, 5-5, 7-7 लहसुन रोज़ भून के वैसे ही खा लिया करते थे। तो इसका तो फ़ायदा कोई नुकसान भी नहीं है। अब दोस्तों इतना महत्वपूर्ण नुस्खा बताया है आपको, और मेहनत से बना है। फ़ायदा जब होगा जब आप इसको अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर करेंगे। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे आने वाले दिनों में मैं आपको ऐसे ऐसे नुस्खे, ऐसे चीज़ें बताऊँगा जो कि व्यक्तियों ने प्रैक्टिकल किए हैं, कहीं पढ़ के नहीं, व्यक्तियों ने प्रैक्टिकल किए हैं, और वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा ताकि आप अलग अलग बीमारियों में उसका फ़ायदा उठा सकें। तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, साथ में जो बेल आइकन आता है उसको ज़रूर दबाना, तभी आप जैसे ही मैं कोई बढ़िया वीडियो डालूंगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन आएगा और आप देख पाएंगे। चलिए दोस्तों, आप सभी को नमस्ते, जय श्री राम, जय आर्यवर्त। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अमित आर्य, और स्वागत है आपका अपने इस YouTube चैनल भारत योगी पर।